तो हेलो दोस्तों, फ्रिज का गैस चेक कैसे करते हैं यही आज इसकी वीडियो में शॉर्ट वीडियो में जानेंगे हम लोग। तो दोस्तों, अगर कंप्रेसर के चार्जिंग लाइन पर पक्का सील किया गया है तो क्लैंप मीटर से नापेंगे। अगर वह 0.3 से 0.5 एम्पियर लेकर चलता है और डिस्चार्ज लाइन हीट भी हो रही है, मतलब गर्म भी हो रही है, तो गैस है। और यदि 0.2 से 0.1 लेकर चले और डिस्चार्ज लाइन हीट भी ना हो तो समझ लेंगे गैस नहीं है। अतः कंप्रेसर को हम लोग दोषी नहीं मानेंगे। और डिटेल में जानना है और देखना भी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।